वेलकम बैक फ्रेंड्स, दिस इज करंट अफेयर्स फंडा एंड टुडे वी विल डिस्कस द वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक दैट इज टाइम एंड वर्क. ओके, सो दिस इज करंट अफेयर्स फंडा, फ्री एजुकेशन रेवोल्यूशन टू ऑल ऑफ यू. सो फ्रेंड्स, इन द टाइम एंड वर्क प्रॉब्लम्स देर आर सर्टेन टाइप्स. ओके, सो दिस इज वेरी ब्रॉड लेक्चर एंड एज पर द कंसर्न ऑफ SSC CGL एज वेल एज रेलवे एग्जाम्स. ओके, सो दिस चैप्टर गोना वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, सो LIC एग्जाम्स आर इन पाइपलाइन एंड इट्स ऑन 5th and 6th of March. सो दैट्स व्हाई आई एम मेकिंग दिस वीडियो. सो इन द फर्स्ट फेज आई विल डिस्कस बेसिक क्वेश्चंस. ओके, एंड आफ्टर दैट आई विल सॉल्व कंडीशन बेस्ड प्रॉब्लम्स इन द टाइम एंड वर्क सेक्शन एंड आफ्टर दैट आई विल सॉल्व अल्टरनेटिव डेज प्रॉब्लम्स. ओके, एंड आफ्टर दैट I will discuss some efficiency based problems. Okay, so this will be the fourth lecture, and in the fifth lecture I will discuss basically direct formula based problems. Okay, and in sixth lectures or and in concepts problems. Okay, suppose 2 men, 3 women or 4 men, 5 children can do a piece of work in x days, that's etc. Okay, so I'll solve basically these kind of problems. So this is all about the factual based, like direct formula based problems also. And in the next I'll discuss work and wages problems. Okay, and friends, after that there will be a topic that is pipes and cisterns. Pipes and cisterns will be the last topic because this is very similar to the work, time and work. Okay, so all the segment if I have already discussed in the time and work problems basic questions, then you can easily solve the pipe and cisterns problem also. But don't worry, I will discuss each and everything related to the pipe and cisterns. Okay, so this is the agenda before discussing the time and work problems. Okay, so this is first lecture and today we will discuss basic problems. Okay, so guys, before going to our lecture, I would like to inform you about our channel. We are delivering free education all of you. Spread the word among your friends and share for those people who cannot afford the coaching classes, and you know, learning is priceless, so please do at least for them. Okay, and if you want any specific topic video, then you can do comment on our Facebook channel, that is facebook.com/currentaffairsfundacf. And friends, one thing more, I will decode this lecture in bilingual formats. Okay, why? Because lots of students from North India as well as from South Indian. Okay, so as per the condition of these students, I'll discuss both the format here. Okay, basically first of all I'll discuss the questions in English, and after that I will decode that question in also Hindi too. Okay, so this lecture gonna include Hindi as well as English. Okay, so this is basically math topic, so I don't think you will feel any kind of difficulty solving these sessions. Okay, so let's go. So before solving the time and work problem, there are certain concepts. How to find the LCM in a very quick and smarter way, and how to find the efficiency. What is efficiency? So I will tell you some basic terms. Okay, so friends, first of all, taking the LCM in very faster way. Taking the LCM in very faster way. Because it's all about the play of LCM. देखिए इसमें क्या करना है, बेसिक हमें LCM सीखना है कि कैसे हम फास्ट तरीके से LCM ले सकते हैं. मैंने LCM और HCF की वीडियो जो मेरी नंबर सिस्टम्स की जो प्लेलिस्ट है उसमें पड़ी हुई है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं. ओके, सो हाउ टू फाइंड द LCM इन अ वेरी स्मार्ट वे. सपोज द नंबर दैट इज 10, 20 as well as 30. Okay, so this is the number and you need to find out the LCM. Okay, so how you can do this? Which number is greater here? 30 is the greatest number. Okay, so you just need to read the table of 30 60 and 90. Okay, and up to so on. See, the first number that is 30, is 30 divided by 10? Yes. Is 30 divided by 20? No. So cancel out this number. And again, that is 60. Is 60 divided by 10? Yes. Is 60 divided by 20? That is okay. Is 60 divided by 30? That is okay. So 60 is the LCM here. Okay.
दिस इज़ द वेरी स्मार्ट वे. देखिए क्या करना है, अगर मैं 10, 20, 30, 10, 20 और 30 का एलसीएम निकालना है तो सबसे पहले जो बड़ा नंबर है उसकी टेबल पढ़नी है. बड़ा नंबर है 30, उसकी टेबल पढ़ते हैं 30, 60, 90. तो हमें क्या मिला है, 30 के बाद 60 मिला है. 60 को डिवाइड करना है बाकी तीनों नंबर से. अगर 60 मल्टीपल हैं उन तीन नंबर्स का तो 60 इज द एलसीएम. ओके, टेक अनदर नंबर लाइक 12, 15 and 20. सो व्हाट इज द एलसीएम ऑफ दीज थ्री नंबर्स? सो 20 इज द लार्जेस्ट नंबर. द टेबल ऑफ 20 दैट इज 20, 40 एज वेल एज 60. इज 20 डिविजिबल बाय 12, 15 एंड 20? दिस विल नॉट बी डिविजिबल बाय 12, सो कैंसिल आउट दिस वन. इज 40 डिविजिबल बाय 12 एंड 15? नो, नॉट एट ऑल. इज 60 डिविजिबल बाय 12? यस. इज 60 डिविजिबल बाय 15? फोर टाइम्स, दैट इज ओके. इज 60 डिविजिबल बाय 20? यस. सो 60 इज द एलसीएम फॉर दीज पार्टिकुलर थ्री नंबर्स. देखिए 12, 15, 20 में सेम कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है. सबसे बड़ा नंबर क्या है? 20. 20 का एलसीएम निकालना है मुझे इन तीनों नंबर्स का. तो 20 की टेबल पढ़नी है 20, 40, 60 अप टू 100 तक. तो देखिए 20 और 40 ऐसे दो नंबर हैं, ये 12 और 15 से डिवाइड नहीं होंगे, लेकिन जो नेक्स्ट नंबर 60 आएगा ना, 60 डिवाइड हो जाएगा. तो हमें क्या करना है, 60 को डिवाइड करके देखना है. 12, 15 और 20 से डिवाइड हो रहे हैं तो 60 उसका एलसीएम हो गया. ओके, तो ये तो बेसिक फंडा है एलसीएम कैलकुलेट करने का. नाउ लेट्स टॉक अबाउट व्हाट इज द इफिशियंसी. ओके, बिकॉज आई विल सॉल्व ईच एंड एवरी क्वेश्चन ऑन द बेसिस ऑफ इफिशियंसी. ओके, सो व्हाट इज द मीन ऑफ इफिशियंसी? इफिशियंसी दैट मीन्स वन डे वर्क ऑफ एनी मैन. सपोज अलॉट्स ऑफ वर्क दैट इज कॉल्ड द टोटल वर्क. ओके, सो व्हेन यू डिवाइड द टोटल वर्क बाय वर्क डन बाय इंडिविजुअल्स, दैट इज नोन एज द इफिशियंसी. ओके, सो देर इज अ फॉर्मूला ऑफ इफिशियंसी. इफिशियंसी दैट इज डिनोट एज ई. ई इज इक्वल्स टू टोटल वर्क. व्हाट्स योर टोटल वर्क? डिवाइड बाय वर्क डन बाय अ सिंगल मैन. वर्क डन बाय वन मैन, दैट विल बी द इफिशियंसी ऑफ वन मैन. ओके, सो एज्यूम सपोज टोटल वर्क दैट इज 60. ओके, एंड अ पर्सन दैट्स नेम दैट इज अमन. अमन कैन डू अ पीस ऑफ वर्क इन 12 डेज. ओके, अमन कैन डू अ पीस ऑफ वर्क दैट इज इन 12 डेज. एंड सपोज वी हैव अ टोटल वर्क दैट इज 60. ओके, सो व्हाट इज द इफिशियंसी ऑफ अमन? सो अमन्स इफिशियंसी, इट विल बी टोटल वर्क दैट इज 60 डिवाइडेड बाई वन डे, डिवाइडेड बाई द वर्क डन बाई अमन दैट इज 12. सो इट विल बी 5 टाइम्स. सो 5 इज द इफिशियंसी. दैट मीन्स अमन कैन डू 5 यूनिट वर्क इन वन डे. इफिशियंसी दैट इज दैट द एक्चुअल मीनिंग ऑफ इफिशियंसी दैट इज वन डे वर्क. तो देखिए इफिशियंसी का मतलब होता है कार्य करने की क्षमता एक दिन की. तो अगर कोई भी लोग हैं, टोटल वर्क अगर 60 है हमारे पास में, टोटल कार्य 60 है, और अमन जो है वो 12 दिन में काम करता है, ठीक है, तो अगर मैं टोटल वर्क को डिवाइड कर दूंगा अमन से, अमन के कार्य करने से, तो अमन की एक दिन की क्षमता निकल के आ जाएगी. उसको क्या कहेंगे? इफिशियंसी. इफिशियंसी दैट मीन्स क्षमता. ओके, तो फ्रेंड्स इट्स ऑल अबाउट द बेसिक कॉन्सेप्ट. आई होप यू कैन अंडरस्टैंड दिस. नाउ लेट्स डिस्कस फर्स्ट प्रॉब्लम हियर. ओके, ए कैन कंप्लीट अ वर्क इन 10 डेज एंड बी कैन डू इट इन 15 डेज. इन हाउ मेनी डेज टोटल वर्क विल बी फिनिश्ड इफ दे वर्क टूगेदर? ओके, सो क्वेश्चन ये कहा गया है कि एक ए पर्सन है, वो किसी काम को 10 दिन में पूरा करता है, और बी है वो 15 दिन में पूरा करता है. तो दोनों अगर एक साथ मिलकर काम करेंगे तो कितने दिनों में काम कंप्लीट हो पाएगा? ये बिल्कुल बेसिक स्ट्रक्चर की प्रॉब्लम है. दिस इज द रियली वेरी बेसिक स्ट्रक्चर प्रॉब्लम एंड आई एम गोइंग टू सॉल्व दिस राइट नाउ. सी सपोज ए इज द मैन who can do that work in 10 days. Okay, another man that is B can complete this work in 15 days. Okay, so you just need to calculate the LCM of 10 and 15. Okay, so tell me what is the LCM of 10 and 15. So the table of 15, it will be 30. So
30 is divisible by 10 and 15 both the elements, so 30 will be the LCM. That will be the total work also, total work, okay. And now you just need to calculate the efficiency, that means one day work, okay. So divide 30 by 10, it will be 3. Divide 30 by 15, it will be 2. So A is one day work, that is 3. A is efficiency, that is 3. B is efficiency, that is 2. Okay. So you just need to calculate how many days will be required to complete the work if they are working together. Okay. So these are the two means, that means A plus B. So their addition of efficiencies, you just need to add the efficiency, that will be 3 plus 2, that is 5, okay. So the total work will be required, that is total work, the total days will be required, that is 30, that is the total work. You just need to divide by the efficiency of A plus B, that will be 5, so it will be 6 days. Here we can write A plus B's. We are performing operations on A plus B's. Okay. देखिए इस question में basically हमें क्या करना है, A किसी काम को 10 दिन में कर रहा है तो मैंने यहाँ 10 लिख दिया, B किसी काम को 15 दिन में कर रहा है, मैंने यहाँ 15 लिख दिया. अब देखिए 10 और 15 का LCM कितना आया, 30. ये हमारा क्या हो गया, टोटल वर्क. टोटल वर्क को डिवाइड कर दिया A से, वो निकल के आया 3, तो ये A की efficiency हो गई, A की एक दिन कार्य करने की क्षमता, that is called the efficiency. And now next B. B's, it will be 30 divided by 15, ये हो जाएगा 2, ठीक है, clear. A plus B का अगर हमें निकालना है तो A, दोनों की efficiency कितनी हो गई, 3 plus 2, that is 5, clear. तो A plus B का अगर हमें निकालना है 30 divided by 5, it will be 6 days, so that will be your answer. I hope you understand this problem. आपको एक question समझ में आ गया होगा. Now let's move for the next problem, that is problem number 2. There are basically three persons, A, B and C, okay. They can complete a work in 10, 12 and 15 days respectively. In how many days total work will be finished if they work together? The problem is really very simple. So if you are beginner, then you need to learn the ABCD of time and work. That's why I am trying to solve from the basic level up to higher level, okay. See, first person, that is A, second one is B, third one is C, okay. A can complete the work in 10 days respectively, B it will be 12 and C it will be 15. तो यहाँ हो क्या रहा है, तीन लोग हैं A, B, C और वो किसी काम को 10, 12, 15 दिन में खत्म करते हैं. A 10 दिन लगाता है, B 12 लगाता है और C 15 लगाता है. तो अगर तीनों एक साथ मिलके काम करेंगे तो काम कब खत्म होगा, that is the question here, okay. C, you need to calculate the LCM of these three elements, okay, 10, 12 and 15. So 15 is the larger number, you need to read the table of 50. Second element will be 30, third will be 45, fifth will be 60. Then the 60, that is the number is divisible by 10, 12 and 15, okay. So this will be the LCM and also total work. T work, it is denoted as a total work. Okay, so you need to calculate the efficiency, that is E here. Okay, so what will be the efficiency of A? You need to divide the total work. Total work by A is work. 60 divided by 10, it will be 6. 60 divided by 12, it will be 5. 60 divided by 15, it will be 4 times. Okay, 6 plus 5, that is 11. 11 plus 4, that is 15. So this is the efficiency of A plus B plus C. This will be the efficiency of A plus B plus C, it will be 15, okay. If they all are working together, that means you need to calculate the time when A plus B plus C work together, okay. So it will be total work, that is 60, divided by efficiency of A plus B plus C, that is 15. So they will take 4 days, okay. So I hope you understand this basic structure of this kind of problems. Dekhiye A, B or C, tino ka time likh liya, kya kis time mein kaam kar raha hai,
तो ये 12 10 दिन लगा रहा है, ये 12 दिन लगा रहा है, ये 15 दिन लगा रहा है, तीनों का एलसीएम मैंने निकाला 60 निकल के आया, यही हमारा टोटल वर्क होगा। तो अगर हमने एक ही एफिशिएंसी निकाली तो 60 को डिवाइड कर दिया 10 से, ये 6 आया, बी से डिवाइड करा तो 5 आया, सी से डिवाइड किया तो 4 आया, ए प्लस बी प्लस सी कितना हो गया, ये 15 हो गया, ठीक है, एफिशिएंसी ऐड कर दिया 6 5 11 4 15। अब अगर ए प्लस बी प्लस सी का मुझे निकालना है कि कितने दिनों में ये लोग काम करेंगे, तो इनकी एफिशिएंसी से डिवाइड कर दिया टोटल वर्क को, 60 डिवाइडेड बाय 15, दैट इज 4 डेज। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस प्रॉब्लम। नाउ लेट्स मूव फॉर द प्रॉब्लम नंबर 3। सी फ्रेंड्स, देर आर बेसिकली टू मेंस पी एंड क्यू, दे कैन कंप्लीट द वर्क इन 6 डेज, दे आर वर्किंग टूगेदर। ओके, सो वी कैन राइट हेयर पी प्लस क्यू, दे कैन वर्क इन 6 डेज। ओके, पी विल फिनिश द वर्क इन 10 डेज, इन हाउ मेनी डेज क्यू अलोन कैन कंप्लीट द टोटल वर्क। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि पी और क्यू दोनों एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं, पी एंड क्यू आर वर्किंग टूगेदर एंड दे कैन फिनिश द वर्क इन 6 डेज, पी और क्यू काम को 6 दिन में खत्म करते हैं। पी विल फिनिश द वर्क इन 10 डेज, पी काम को 10 दिन में खत्म करता है, इन हाउ मेनी डेज क्यू अलोन कैन कंप्लीट द वर्क, क्यू जो है वो अकेला कितने दिनों में काम को फिनिश करेगा, दैट इज द इंपॉर्टेंट थिंग हियर। ओके, पी प्लस क्यू 6 दिन में कर रहा है और पी अकेला जो है वो 10 दिन में कर रहा है। यू नीड टू फाइंड द एलसीएम, सो व्हाट विल बी द एलसीएम ऑफ 10 एंड 60, इट विल बी 30। ओके, द एलसीएम ऑफ 10 एंड 6 दैट इज 30, बिकॉज 30 इज अ नंबर डिविजिबल बाय 10 एंड 6 बोथ द नंबर्स। ओके, सो दिस विल बी टोटल वर्क ऑल्सो TW। सो व्हाट विल बी द एफिशिएंसी ऑफ P प्लस Q, डिवाइड 30 बाय 6 इट विल बी 5, डिवाइड 30 बाय 10 इट विल बी 3। ओके, एंड फ्रेंड्स वन थिंग हियर, यू नीड टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ Q, हाउ मच टाइम Q alone कैन कंप्लीट द वर्क। आपको Q कैलकुलेट करना है, इफ B कैन डिडक्ट P इन P प्लस Q माइनस P इट विल बी Q, P एंड P विल बी कैंसिल आउट, देयर विल बी ओनली Q, सो यू कैन कैलकुलेट द P फ्रॉम P प्लस Q माइनस P, सो डिडक्ट द एफिशिएंसीज, 5 माइनस 3 इट विल बी 2। यू डोंट नीड टू डिडक्ट फ्रॉम दीज टू एलिमेंट्स, ओके, डोंट डू दैट राइट नाउ, यू हैव टू ऐड द एफिशिएंसीज, यू हैव टू डिडक्ट द एफिशिएंसीज। आपको क्या करना है, एफिशिएंसी में से ही एडिशन करना है और एक एफिशिएंसी में से दूसरी एफिशिएंसी को हटाना है। तो देखिए, P प्लस क्यू में से अगर मैंने P घटा दिया तो P कैंसिल आउट हुआ, हमें Q मिल गया, तो 5 में से 3 घटाया, 2 मिल गया, Q की वैल्यू 2 मिल गई। अब ये पूछ रहा है Q कब काम खत्म करेगा, तो Q will finish the work in total work that is 30 divided by Q's efficiency that is 2, it will take 15 days. तो 15 दिन में Q काम को खत्म करेगा। ओके, आपको समझ में आया होगा। अगर if you are feeling any kind of difficulty then you can put your query in comment box.